हेलो फ्रेंड्स, मैं गीतू वर्मा। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ वाटरफॉल, जो कि जस्ट जगताप वाटरफॉल के आगे ही है। और यहाँ पर आपको ज़्यादा ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वाटरफॉल रोड के बहुत ही पास में है और उसके जस्ट बाजू में ही एक घाट है, जिसका वीडियो भी हमने कवर किया है। तो वो देखने के लिए वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। वॉटरफॉल हाँ मजा की मेला भी लगेगा वीडियो